अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। तो देखते हैं आज की डेट में कौन कौन सी जॉब्स अवेलेबल हैं। तो अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हुआ, चैनल भी सब्सक्राइब कर दें ताकि डेली जॉब से रिलेटेड जो भी अपडेट्स हो आपको टाइम पे मिलती रहे। तो चलते हैं वीडियो की तरफ। रिगर 3 की रिक्वायरमेंट है 20 और रेट भी 20 है। इसके लिए रिक्वायरमेंट है ओरिजिनल TUV कार्ड और हमको वेंडर कोड भी। तो लॉन्ग टर्म प्रोजेक्ट है और लोकेशन जो है जफुरा की है। इसके बाद है स्टील फिक्सर, रेट 13 है। ये जो लोकेशन है फजली की है। तो लॉन्ग टर्म प्रोजेक्ट है और जो कंपनी है वो NSH है। इसके बाद है वेल्डर फोरमैन, जो रेट 22 है। फैब्रिकेटर पाइप स्ट्रक्चर, जो रेट है 24 है। लोकेशन रासल खैर है। इसके बाद है फार्म वर्कर एस कारपेंटर, रिक्वायरमेंट जो है वो 100 की है और रेट जो है 14 है। इसके बाद फार्म वर्कर एस कारपेंटर फोरमैन, रिक्वायरमेंट जो है 25 की है और जो रेट है वो है 24। रेबर वर्कर स्टील फिक्सर फोरमैन, इसकी जो रिक्वायरमेंट है वो 100 की है और जो रेट है वो 24 है। इसके बाद रेबर वर्कर स्टील फिक्सर फोरमैन, ये जो रिक्वायरमेंट है 25 की है, रेट 24 है। फूड अकोमोडेशन फ्री है और जो कॉन्ट्रैक्ट होगा वो 2 इयर्स का होगा और सैलरी जो होगी आफ्टर 1 मंथ 10 डेज़ के बाद। तो इसके बाद देखते हैं जो वर्क लोकेशन है वो तो रेफ की है, ये भी सेम है, वही हिंदी में लिखा हुआ है। तो लेमिनेटर की रिक्वायरमेंट है 5 और रेट जो है 23 है। रासल खैल जो लोकेशन है। इसके बाद E&I प्री कमीशनिंग QC इंस्पेक्टर की रिक्वायरमेंट 4 है और जो लोकेशन है मरजान की है। लॉन्ग टर्म प्रोजेक्ट है, कॉन्टैक्ट नंबर भी अवेलेबल है। इसके बाद ये कल वाली जो है रिपीट हुई है। फायर वॉच नीड वैलिड सब टैंक ऑथराइजेशन कार्ड होना चाहिए। WPR सेफ्टी अफसर, सेफ्टी ट्रेनर, सेफ्टी मैनेजर, तो इन सब के लिए रिक्वायरमेंट सेम है। यहाँ पे है आरामको पाइपिंग QC CBT अप्रूव्ड होना चाहिए। आरामको वेल्डिंग QC, ये भी CBT अप्रूव्ड होना चाहिए और जो रिक्वायरमेंट है वो चैम्बर की है। तो लॉन्ग टर्म प्रोजेक्ट है तो कॉन्टैक्ट नंबर भी अवेलेबल है। इसके बाद है स्ट्रक्चरल QC इंस्पेक्टर, आरामको अप्रूव्ड, CBT पास होना चाहिए। लोकेशन जो पूरा की है, तो रेट नहीं दिया हुआ इसमें। यहाँ पे है अर्जेंट रिक्वायरमेंट IS की विदाउट ड्राइवर, अबव 2023 मॉडल और जो ड्यूरेशन है लॉन्ग टर्म है। लोकेशन जो पूरा की है। व्हाट्सअप नंबर अवेलेबल है। अगर कोई ख्वाहिशमंद हो गाड़ी लगाने का तो ये भी उसके लिए एक अच्छा ऑप्शन है अगर उसके पास इन्वेस्टमेंट है तो। इसके बाद रिगर लेवल 1 की रिक्वायरमेंट है और हमको अप्रूव, ड्यूरेशन 3 मंथ है। लोकेशन रियाज की है। तो टैंक फैब्रिकेटर की रिक्वायरमेंट 50 है, रेट 22 है। इकामा वैलिड होना चाहिए, मिनिमम 3 मंथ प्लस विद अजीर और इंटरव्यू जो है कल होना है। इसके बाद है टेक्नीशियन रिक्वायर्ड है लो करंट, CCTV कैमरा, फायर अलार्म, EMT, कंडक्ट पाइप। तो इसमें फूड और ट्रांसपोर्टेशन कंपनी की तरफ से है। 8 घंटे ड्यूटी की जो सैलरी है 3000 या 3500 रियाल है। तो ऑफिस जो लोकेशन है रियाज की है। कॉन्टैक्ट नंबर भी अवेलेबल है। कैथोडिक QC रिक्वायर्ड है लॉन्ग टर्म प्रोजेक्ट मक्का के लिए, तो कॉन्टैक्ट नंबर भी अवेलेबल है इसमें। तो सेफ्टी अफसर की रिक्वायरमेंट है वो शार्क ऑथराइजेशन लाजमी होने चाहिए। तो ये जो बेल के लिए रिक्वायरमेंट है तो रेट नहीं दिया हुआ। इसके बाद है स्टील स्ट्रक्चर सुपरवाइज़र, रेट आफ्टर इंटरव्यू होगा। क्वांटिटी रिक्वायरमेंट जो 1 है। सैलरी आफ्टर टाइम शीट 30 डेज, मतलब 2 मंथ के बाद। तो यहाँ पे प्लम्बर की रिक्वायरमेंट है, रेट 14 है और जो क्वांटिटी रिक्वायर्ड है वो 10 है। तो जो सैलरी का लिखा हुआ है 2 मंथ 10 डेज है। 15 डेज़ के बाद लोकेशन जो है रासल खैर की है और लॉन्ग टर्म प्रोजेक्ट है। यहाँ पे है स्टील स्ट्रक्चर सुपरवाइज़र,
ये इसका भी रेट आफ्टर इंटरव्यू होगा। क्वांटिटी रिक्वायरमेंट जो है 1 है। वो जो सैलरी होगी आफ्टर टाइम शीट 30 डेज़। लॉन्ग टर्म प्रोजेक्ट है। सेफ्टी ऑफिसर ओनली फॉर एक्स एन हबीब, रिक्वायरमेंट जो है 6 की है और रेट 33 है। कॉन्टैक्ट नंबर भी अवेलेबल है। पिकअप विद ड्राइवर की रिक्वायरमेंट 1 है। लोकेशन जफूरा की है। तो यहाँ पे है स्ट्रक्चरल फिटर, रिक्वायरमेंट जो है 20 की है, रेट 15 है। स्ट्रक्चरल फैब्रिकेटर्स रेट 22। रिगर लेवल 3 TUV रेट 15 है। रिगर लेवल 3 आरामको इसका रेट जो है 50 है। तो ये रिक्वायरमेंट्स और व्हाट्सएप नंबर अवेलेबल है। इसके बाद है वर्क परमिट सेवर, रिक्वायरमेंट 5 की है। आरामको की रिक्वायर्ड है, रेट 36 है। इसका यहाँ पे रेट कम दे रहे हैं। उसके बाद सेफ्टी ऑफिसर है नॉन आरामको, ड्यूरेशन जो है 45 डेज़ है। शट डाउन होगा। लोकेशन जुबेल की है। इसके बाद है मटेरियल कोऑर्डिनेटर, रिक्वायरमेंट 10 की है। रेट आफ्टर टेस्ट होगा। वेल्डिंग फोरमैन, स्टोर कीपर, तो इन सब का जो रेट होगा आफ्टर टेस्ट होगा। लोकेशन मादन की है। तो इसके बाद डॉक्यूमेंट जो रिक्वायर्ड है नॉर्मल एजीर चेम्बर रिक्वायर्ड है। इसमें स्टील फिक्सर की रिक्वायरमेंट है 50, रेट 13 है। इंटरव्यू कल होगा और लोकेशन जो है फतली की है। सैलरी विद इन 2 मंथ 15 डेज़। इसके बाद ये भी उसी की नेक्स्ट स्लाइड है। तो अगर कॉन्टैक्ट नंबर इसमें नहीं है तो लास्ट वाली में देख लें। मिल राइट फिटर की रिक्वायरमेंट 10 है। पाइप फैब्रिकेटर, सेफ्टी ऑफिसर, रिगर 3 TUV। तो मिल राइट का जो रेट है वो 28 है। पाइप फैब्रिकेंट का रेट 23 है। सेफ्टी ऑफिसर 26, रिगर 3 TUV इसका रेट 17 है। तो रिगर 3 आरामको की रिक्वायरमेंट है। WPR आरामको अप्रूव्ड रिक्वायर्ड है। और यहाँ पे रिगर 3 TUV रिक्वायर्ड है। और रेट इसका दिया हुआ है 15 और इंटरव्यू कल होगा 8 बजे। तो यहाँ पे बस की रिक्वायरमेंट है अशोक या टाटा की। अब 2020 मॉडल होना चाहिए। ड्यूरेशन लॉन्ग टर्म है। तो अगर बस के आपको कम से कम जो मिलेंगे 11 से 12-13 हज़ार मिल जाते हैं बिना ओवर टाइम के। तो ओवर टाइम हो तो उसके कुछ अलग से मिलते हैं शायद। तो ये भी अच्छा बिजनेस है। इसके बाद है पाइप फैब्रिकेटर, रिक्वायरमेंट 30 की है, रेट 24 है। लॉन्ग टर्म प्रोजेक्ट है और फूड एकोमोडेशन फ्री है कंपनी की तरफ से। और ये कंपनी NSH है। लोकेशन रासल खैर की है। यहाँ पे पाइप फिटर की रिक्वायरमेंट 10 है, रेट 17 है। फैब्रिकेटर रेट 23, ग्राइंडर में 13, रिगर 14, पाइपिंग फॉरमैन 26, पाइपिंग सुपरवाइज़र 32। और यह जफरा के लिए रिक्वायर्ड है। तो आज की जो रिक्वायरमेंट्स यही थी। अगर कुछ लोग जुबेल में अवेलेबल हैं तो वो लाजमी रियाज पार्किंग के आसपास देखा करें। तो बहुत सी रिक्वायरमेंट्स आती रहती हैं, तो डेली के डेली अप्लाई करें तो इंशाल्लाह उनका कहीं ना कहीं हो जाएगा। तो फिर इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।